भुनना एक ख़ास रेसिपी, और इसको बनाने के लिए आधे कटोरी या आधे कप लहसुन को खूब अच्छे से धुल करके सुखा लीजिए, और सुखाने के बाद उसको थोड़ा सा ओखली में कूट लीजिए, और उसके बाद एक कटोरी हरी मिर्च को खूब अच्छे से धुल करके सुखा लीजिए, डंडी सहित नहीं बल्कि डंडी निकाल करके उसके बाद उसको लीजिए और उसको भी इसके साथ कूटिए, और कम से कम 1.5 टेबल स्पून नमक डालिए, 2 टेबल स्पून खटाई, और फिर से इसको कूटिए। उसके बाद में 1 टेबल स्पून इसमें ऑयल यानी सरसों का तेल डालिए, और इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स करके रख सकते हैं। महीने भर के लिए बहुत टेस्टी है ये।